हेलो गाइस, चलिए तैयारी करते हैं ईरान की। आज हम दम बिरयानी बनाएंगे चटपटी वाली, जिसके लिए हमने 3.5 किलो पानी लिया और उसको खौला दिया। उसमें हम अब 1 किलो 125 ग्राम इसमें गोश्त डालेंगे, यानी 1.25 किलो हम इसमें गोश्त डाल रहे हैं। 4 हमने लहसुन के पीस डाल दिए हैं इसके अंदर, और स्वाद के अनुसार हम इसमें नमक डाल रहे हैं। और अब इसमें हमने 50 ग्राम सौंफ ली है, 50 ग्राम साबुत धनिया लिया है, 8-10 तेज़पात के पत्ते लिए हैं, 2 प्याज ली हैं, उन्हें बीच में से चॉप करके हमने इसमें गोश्त में डाल दिया है यखनी तैयार करने के लिए। अब हमने इसमें 200 ग्राम रिफाइंड डाला है और एक प्याज को हमने चॉप करके इसके अंदर डाला है। जब ये सारी प्याज लाल हो जाएगी तो हम इसको बाहर निकाल लेंगे। ये बिरयानी बहुत मशहूर है, ईरान की बिरयानी दूर दूर तक मशहूर है। अब जो हमने ये सारी यखनी में से बोटी निकाली थी वो अब हमने इसके अंदर डाल दिया है। ऊपर से लहसुन फिर डालेंगे, कुछ वो वाला लहसुन निकाला, कुछ और एक लहसुन की गांठ ली, उस सबको अब हम भून रहे हैं। अच्छी तरह भूनेंगे इसको और इसके अंदर कुछ मसाले डालेंगे। हम इसके अंदर 8 हमने हरी मिर्च साबुत ली हैं, इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है बिरयानी में, बहुत लाजवाब। ये अब हमने 15-20 लौंग ली हैं। लौंग के बाद अब हम इसमें 15-20 ही काली मिर्च लेंगे, और काली मिर्च के बाद अब हम इसमें ज़ीरे की 4 चमची ली हैं हमने इसमें। और उसके बाद अब हमने 2 इंच का अदरक का पीस काट के बारीक वो डाला है, और साथ इसमें हमने काली इलायची डाली है। और काली इलायची के बाद अब हम इसमें 4 चम्मच ये 3 चमची पीली मिर्चें डाली हैं इसके अंदर, और फिर दोबारा से अदरक का पीस डाला है, और 10 हमने इसमें छोटी मतलब सफ़ेद इलायची डाली है, और थोड़ा सा नमक डाला है क्योंकि नमक यखनी में भी होगा। और ये अब हमने इसके अंदर दालचीनी, जायफल, जावित्री का मसाला डाला है, जिसका फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा, क्योंकि बिरयानी में और ये ना डले तो फिर टेस्ट नहीं आता है। थोड़ी सी देर अब हम इसको भूनेंगे, और जो वो यखनी का पानी, यानी कि ये जो पानी हमने 3.5 किलो डाला था वही पानी हम इसके अंदर डालेंगे। कच्चा पानी हम नहीं डालेंगे। खोल आने के बाद अब हम इसमें चावल डालेंगे। 1 किलो चावल है हमारे पास, जो हमने 3 घंटे पहले भिगो दिया था, क्योंकि पक्के चावल की बिरयानी बहुत ज़्यादा अच्छी बनती है, बहुत लजीज, बहुत शानदार बनती है। और ये बिरयानी तो वैसे भी फेमस है और बड़ी मुश्किल से बनती है, इसका हिसाब बड़ा वो होता है। अब हमने इसको बंद करके रख रहे हैं, और 2 सीटी के बाद अब हमने खोल के देखा, देखो बिरयानी बनके बिल्कुल तैयार हो चुकी है, लाजवाब बिरयानी बन चुकी है। जो हमने वो लाल प्याज करके निकाली थी वो अब हम इसके ऊपर डालेंगे, और सुर्ख रंग यानी कि ऑरेंज कलर हम इसमें डालेंगे, और उसके बाद थोड़ा सा पीला कलर डालेंगे। पीला कलर डालने के बाद फिर हम इसको अच्छी तरह से मिलाएंगे। देखने में भी बहुत खूबसूरत होगी, खाने में भी बहुत लजीज होगी, और खाने वाला आपकी तारीफ़ करेगा, कहेगा वाह क्या बिरयानी बनाई है। अब इसके बाद अब हम इन सारी चावलों को थोड़ा सा मिलाएंगे ताकि अंदर तक इसका रंग चला जाए, और रंग जाने के बाद फिर हम इसको इकसार करेंगे। इकसार करने के बाद 5 मिनट के लिए हम इसे दम में लगाएंगे। 5 मिनट बाद अब हमने इसे खोल के देखा है। देखिए बिरयानी कितनी लजीज, कितना अच्छा चावल खिला हुआ है, टेस्टी लग रहा है देखने में भी, तो खाने में कितना लाजवाब होगा। प्लीज़ एक बार ट्राई करके देखिए, मेरी तरह बनाकर देखिए, इसका फ्लेवर बहुत अच्छा है, इसकी खुशबू बहुत अच्छी है। और मेरी वीडियो को प्लीज़ एंड तक देखिए, वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और आपसे एक ही इल्तिजा है कि मेरी वीडियो को प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट भी ज़रूर कीजिए। और जब तक के लिए मैं आपसे यही कहूँगी कि आप इसको ट्राई कीजिए और मुझे इजाज़त दीजिए। अगली वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए टेक केयर।